Politics over Ram Mandir intensifies as Uddhav Thackeray, Shiv Sena launching this Bhagora jibe at the BJP. Sanjay Raut says, Bhagoras can't teach us Hindutva. Raut says, fugitives can't question Sena's contribution to Ram Mandir. Big, big statement coming in as we believe Uddhav Thackeray has not been invited to the Ram Mandir inauguration. While many of the other opposition party netas have been invited, Uddhav Thackeray has been left out, to which Sanjay Raut, almost the closest aide of Uddhav Thackeray, says that this is BJP, in fact, Bhagoras. He calls BJP leaders Bhagoras. They can't teach us Hindutva. Here's what he said. ये अयोध्या का आंदोलन चल रहा था और निर्णय घड़े आ गई, बाबरी हमारे सामने टूट गई, जो लोग अपने आप को योद्धा मानते हैं वहां से कैसे भाग गए, और ये हमने काम नहीं किया, ये हमारा काम नहीं है, ऐसे डर के मारे छाती पीट रहे थे। उस वक्त बाला साहेब ठाकरे शिवसेना प्रमुख सामने आए और कहा, तो मुझे गर्व है ऐसे शिव सैनिकों के ऊपर जिसने ये काम किया है राम मंदिर के लिए, और ये भागने वाले लोग आज हमें योगदान के बारे में पूछ रहे हैं, आपका योगदान क्या बताइए। Politics over there, Ram Mandir, that intensifies with Sanjay Raut, of course, holding a grudge over not being invited to the Ram Mandir inauguration. Sanjay Raut calls BJP netas as Bhagoras, saying they need not teach us Hindutva. जब ये अयोध्या का आंदोलन चल रहा था और निर्णायक घड़ी आ गई, बाबरी हमारे सामने टूट गई, जो लोग अपने आप को योद्धा मानते हैं वहां से कैसे भाग गए, और ये हमने काम नहीं किया, ये हमारा काम नहीं है, ऐसे डर के मारे छाती पीट रहे थे। उस वक्त बाला साहेब ठाकरे शिवसेना प्रमुख सामने आए और कहा, तो मुझे गर्व है ऐसे शिव सैनिकों के ऊपर जिसने ये काम किया है राम मंदिर के लिए, और ये भागने वाले लोग आज हमें योगदान के बारे में पूछ रहे हैं, आपका योगदान क्या बताइए। Okay, Sanjay Raut there in this unfolding narrative of political slugfest. CPM General Secretary, meanwhile, Sitaram Yechury, has declined the invite sent out to him for the Ram Temple inaugural ceremony on the 22nd of January. CPI Chief D. Raja, who was also among the invitees, unlikely to attend. In fact, the CPIM leaders, including Brinda Karat, have said that their party will not attend the Pran Pratishta ceremony of Ram Temple in Ayodhya, basically saying that Ram Temple inauguration has been politicized and they want to stay away from that politicization of Ram Mandir. CPM General Secretary has declined to attend that event, while VHP's Vinod Bansal has said that it shows the communist leader, Sitaram Yechury, hates his own name. He has Ram in his own name. Clearly, the fact that he does not want to come for the inaugural shows he dislikes his own name. Remember mentioning the past transgressions where SP allegedly attacked devotees of Lord Ram. BJP MP Subrata Pathak urged the trust to bar leaders from the rival Samajwadi Party from attending this Ram Mandir inaugural ceremony. Dimple Yadav, meanwhile, of the SP, has said that if she is invited, she will definitely go. If she is not invited, she will still go, maybe a little later on. Meanwhile, calling this unveiling a black day, SP's Shafiqur Rahman says and made it clear that he will not be attending the Ram Temple inauguration as it's a black day. अब ये जो उद्घाटन का समारोह, ये उद्घाटन का समारोह वो अब एक स्टेज स्पॉन्सर्ड इवेंट के रूप में बदला गया, प्रधानमंत्री की मौजूदगी में, यूपी के चीफ मिनिस्टर की मौजूदगी में, कई सारे पदाधिकारी कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो हमारे शायद वो भी रहेंगे। तो ये जो राजनीतिकरण जो हो रही है इसकी, ये हम समझते हैं कि ठीक नहीं है, गलत है। संविधान कहता है, सुप्रीम कोर्ट कहता है कि सरकार का कोई एक रिलीजियस एफिलिएशन होगा नहीं, होना नहीं चाहिए। अब इस तरीके से इसकी राजनीतिकरण जो कर रहे हैं उसके खिलाफ है हम, तो इसलिए हम जाएंगे नहीं। नहीं, हम इसमें नहीं जा रहे हैं। हालांकि जो भावनाएं हैं आम लोगों की, उसकी हम पूरी कदर करते हैं, हम इज्जत करते हैं, जो धार्मिक भावनाएं हैं। लेकिन जिस प्रकार बीजेपी आरएसएस इस धार्मिक
इवेंट को पूरे तौर पर पॉलिटिकलाइज कर रहे हैं और राजनीति और धर्म को इस प्रकार सिर्फ मिलाने का सवाल नहीं है, लेकिन धर्म को एक राजनीतिक उद्देश्य के लिए हथियार के रूप में इस्तेमाल करना वो हमारी समझ में सही नहीं है। देश बदल रहा है, लेकिन कुछ लोग हैं जिनके के डीएनए में हिंदू द्रोह राम द्रोह समाया हुआ है। एक तरफ वो लोग हैं जो बाबरी चला गया, बाबरी चली गई लेकिन बाबरी मानसिकता नहीं गई। दूसरी तरफ वो लोग हैं जो कि जो जिनका पार्टी का नाम तो है समाजवादी और काम करते हैं नमाजवादियों को खुश करने के लिए समाजकंटक काम, और वो लगातार हिंदुओं को, हिंदुत्व को, हिंदू मानवियों को गाली देने के और उनको धर्म ग्रंथों को अपमानित करने का कलंकित और दूषित प्रयास करते हैं। वहीं तीसरी तरफ वो लोग भी हैं जिनका नाम तो है सीताराम और दूरी बनाते हैं राम जी से, राम मंदिर से। अल्लाह से दुआ करेंगे बस इस बात की कि अल्लाह ताला के इस बाबरी मस्जिद जो हमसे छीन ली गई है वो हमें वापस दे दी जाए। भाई मेरे जाने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। उस मस्जिद को बहरहाल ख़त्म कर दिया गया और ज़बरदस्ती ताकत के बलबूते पर सब लोगों ने मिलकर उसको मिसमार कर दिया और ख़त्म कर दिया, और अब हमसे उन्होंने पूरी ताकत से उस पर कब्जा कर लिया और ठीक है वो कर रहे हैं। निश्चित तौर से बुलाएंगे तो क्यों नहीं जाएंगे, बुलाएं वो बुलाएंगे तो जाएंगे क्यों नहीं जाएंगे, निश्चित तौर से बुलाएंगे तो क्यों नहीं जाएंगे, बुलाएं वो बुलाएंगे तो जाएंगे क्यों नहीं जाएंगे। ये बड़प्पन है केंद्र सरकार का, जिन्होंने सबको निमंत्रण दिया लेकिन जो लोग पहले से राम जी का मंदिर बनना ही नहीं देना चाहते थे, जो अपने अपने कमरों में बैठ करके ये राम मंदिर कैसे बन गया रो रहे हैं, वो आएंगे भी नहीं, उनको आना ही नहीं है। तो उनको पॉलिटिसाइज शब्द से नफरत नहीं है, उनको नफरत है भगवान राम के उस मंदिर से।